हेलो गाइस, सारा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं रणधीर सिंह और आपके लिए एक ऐसी आयुर्वेदिक औषधि लेके आए हैं जो कि मानव शरीर के लिए बहुत अच्छी आयुर्वेदिक औषधि है। इस औषधि का लाभ पाने के लिए हमारे सारा यूट्यूब चैनल के साथ जुड़े रहें। इस औषधि का जो नाम है कमल का फूल, एक आयुर्वेदिक उत्तम औषधि है। मानव शरीर के लिए बहुत गुणवान ऊर्जावर्धक ये औषधि का लाभ है। कमल के फूल पिंक, वाइट, रेड और ब्लू रंग के होते हैं। इनके इस्तेमाल घर की खूबसूरती बढ़ाने में और इसके अलावा पूजा पाठ में भी किया जाता है। यह डिशेज और ड्रिंक्स को भी टेस्टी भी बनाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कमल के फूल हेल्दी से जुड़ी कई समस्याओं में रामबाण औषधि हैं। कमल के फूलों में एंटीबैक्टीरियल, एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। साथ ही इसमें कई तरह के मिनरल जैसे पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन, फास्फोरस और फ्लोरीन पाए जाते हैं और ये फैट फ्री होते हैं। इसके अलावा कमल के फूल कार्बोहाइड्रेट और फाइबर का हेल्दी स्रोत हैं। सफ़ेद बालों की समस्या में कमल के प्रयोग से लाभ उत्पन्न तथा दूध को मिला लें। इसे मिट्टी के बर्तन में 1 महीने तक ज़मीन में दबा कर रखें। इसे निकालकर बालों में लगाने से बाल स्वस्थ होते हैं तथा बालों का पकना कम होने लगता है। रूसी हटाने के लिए कमल का उपयोग नीलकमल के केसर को तिल तथा आंवले के साथ पीस लें। इसमें मुलेठी मिलाकर सिर पर लेप करने से रूसी की जो समस्या होती है वो हमेशा के लिए समाप्त हो जाएगी। अधहासी या अर्ध कपारी का दर्द, कमल के फायदे, अनंत मूल, कूट, मुलेठी, बजपीपली और नीलकमल लें। इन 6 द्रव्यों को कांजी में पीसकर थोड़ा सा अरंड तेल मिला लें। इसका लेप करने से अधहासी का, अर्धकपारी तथा सूर्य उगने के बाद होने वाले सिरदर्द में लाभ मिलता है। उल्टी रोकने के लिए करें कमल का प्रयोग। कमल के भुने हुए छिलके रहित बीजों को 1 से 2 ग्राम की मात्रा लें। इनमें से शहद मिलाकर सेवन करने से उल्टी बंद हो जाती है। आँखों की बीमारी में कमल के फूल से लाभ। कमल के फूल से दूध निकाल लें। इसे काजल की तरह आँखों में लगाने से आँखों के रोग ठीक हो जाते हैं। दांतों के रोग में कमल के फायदे, कमल की जड़ को चबाने से दांतों के कीड़े खत्म हो जाते हैं। कमल से खांसी का इलाज, 1 से 2 ग्राम कमल के बीज के चूर्ण में शहद मिलाकर सेवन करें। इसमें पित्त दोष के कारण होने वाली खांसी ठीक हो जाती है। खूनी बवासीर में कमल का सेवन, चीनी तथा कमल के साथ केसर को मिलाकर मक्खन के साथ सेवन करने से खूनी बवासीर में लाभ मिलता है। 1 से 2 ग्राम कमल और केसर में मिश्री मिलाकर खाने से यौन से रक्त निकलने की परेशानी और खूनी बवासीर में लाभ होता है। कमल के इस्तेमाल से दाद का इलाज, कमल की जड़ को पानी में पीसकर लेप करने से दाद, खाज, खुजली, कुष्ठ रोग और अन्य त्वचा रोगों में फायदा होती है। कमल के फूल से बना शरबत पीने से बुखार में फायदा होती है। कमल के फूल में रक्तस्राव, खांसी, बुखार, लीवर और पेट की समस्याओं को दूर करने की क्षमता होती है। हमारे सारा यूट्यूब चैनल के माध्यम से इस आयुर्वेदिक औषधि का ज्ञान हम इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं और इस वीडियो को इतना फैलाओ कि लोग खुद भी जागरूक हों और खुद भी इस कमल
जो आयुर्वेदिक औषधि है इसका आप सेवन करते रहें। मानव शरीर के लिए 100% आयुर्वेदिक औषधि है। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में भी सारी समस्या के समाधान बताया गया है। आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद।